हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू गरिमा नटकट किड्स। मैं गरिमा। बारिश हो रही है, खूब मज़े आ रहे हैं। बारिश का मौसम तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, लेकिन काफ़ी ह्यूमिडिटी हो जाती है, चिपचिपाहट हो जाती है, काम बंद हो जाते हैं, आना जाना एकदम से रुक जाता है, घर के काम भी थोड़े डिले हो जाते हैं। तो आप सभी देख रहे हैं कितना बारिश का मौसम है। हमारे यहाँ तो खूब पड़ रही है। दिल्ली का मौसम ही अच्छा हो गया है। डिफ़िकल्टीज हो गई हैं, लेकिन फिर भी ठीक है, अच्छा चल रहा है। मैं आपको आज ये बताने आई हूँ कि सर्दी का मौसम, बारिश का मौसम आ जाता है तो बच्चों को सर्दी जुकाम ये सब चीज़ें नेचुरली हो जाती है। तो आपको उसके बारे में मुझे जानकारी देनी है कि अगर सर्दी लग जाए बच्चों को बारिश के मौसम में, या वो भीग जाए, तो आपको क्या करना चाहिए। वैसे तो मैं आपको बता रही हूँ, और अगर आप मुझे कहेंगे इसे बनाकर भी दिखाओ तो मैं आपको बनाकर भी दिखाऊंगी। क्या करना चाहिए आपको। काली बड़ी इलायची सभी ने देखी होगी, सभी के पास होती है, घर की रसोई में तो बहुत ज़रूरी होती है। काली बड़ी इलायची, उसको अच्छे से भून लीजिए। भूनने के बाद उसको थोड़ी देर ठंडा कर लीजिए, और ठंडा करके उसे पीस लीजिए। विद उसके छिलके के साथ आपको पीसना है। जब वो बारीक हो जाए तो बारीक होने के बाद उसे छान लीजिए, और छानने के बाद जब भी बच्चों को, या आप लगातार डेली भी दे सकते हैं दूध के साथ, उसमें आप उसे हल्दी वाले दूध के साथ दे सकते हैं। छिलके सहित आपने उसे पीस लिया है। अब थोड़ी सी आधी चम्मच उसे ले लीजिए और उसमें शहद मिला लीजिए। शहद मिलाकर बच्चे को चाटने के लिए दे दीजिए। जब वो चाट लेगा उसके बाद उस पर हल्का सा गर्म हल्दी दूध उसे दे दीजिए। बहुत जल्दी खांसी सर्दी दोनों चीज़ें एकदम से ख़त्म हो जाएंगी। ये नुस्खा मैंने आजमाया हुआ है, आप करके देखिए। कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है इसका, क्योंकि बड़ी इलायची बहुत सारी चीज़ों में काम आती है। अगर आपकी कफ बन रहा है उसको भी ख़त्म करने में काम आती है। अगर रनी नोज़ है उसको भी ख़त्म करने में काम आती है। साथ ही साथ आपकी पाचक शक्ति, जो आपकी खाना नहीं पच पा रहा है, उसको भी ठीक करने में बहुत कामयाब होती है। आज के वेदर को देखते हुए, बारिश के मौसम को देखते हुए, कुछ पिक्स मेरे बच्चों ने ली है। जो आज हमने रेनबो देखा था बारिश के ख़त्म होने के बाद, क्योंकि सुबह हल्की हल्की बारिश हो रही थी। बारिश तो लगातार चली रही है 2 दिन से, लेकिन आज बारिश जो हो रही थी उसका कुछ पिक्स ली हैं, क्योंकि आज उन्होंने रेनबो देखा। तो बड़ी खुशी से उन्होंने पिक्स बनाई, वीडियो बनाई कि आज मैंने रेनबो देखा है। तो आपको ये पिक्स भी डालूंगी। अगर आपको इसका पसंद आ जाए तो प्लीज़ इसे आजमाइए। आपके बच्चों के लिए, बड़ों के लिए भी बहुत अच्छा है, बड़े भी इसे ले सकते हैं। कि आप छिलके सहित उसे भून कर बड़ों को भी दे सकते हैं शहद के साथ। खांसी जुकाम, साथ ही साथ कफ की समस्या बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अगर आपको ये सब चीज़ें अच्छी लगें तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। तो दोस्तों वो रेनबो है। अरे मैं देख तो पा रहा हूँ। अरे रेनबो बढ़िया है। अरे एरोप्लेन जा रहा है, और वो भी इतना पास से एरोप्लेन जा रहा है। क्या क्या बात है, इतना पास से एरोप्लेन जा रहा है। वाह, एरोप्लेन जा रहा है इतना पास से। पतंग पतंग घोंसती है या तो कोई। रेनबो भी बढ़िया दिखाई दे रही है।